हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। आज मैं आपके सामने अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ थॉमसन का लैपटॉप नियो नोटबुक विथ विंडोज 11। देखिए दोस्तों, कुछ इस तरीके का आता है। ये इस तरीके की पैकिंग के साथ आता है। इस तरीके की पैकिंग निकलती है। इसका जो है देखिए आप, ये वाले फीचर्स है इसके अंदर, आप पढ़ लीजिए। कुछ इस तरीके की बॉक्स पैकिंग के साथ आता है। ये मैंने फ्लिपकार्ट से लिया है। ये फ्लिपकार्ट पर दोस्तों जो है अभी कुछ सेल चल रही थी रिपब्लिक डे की, तो वैसे ये आता होगा जितने का भी, लेकिन मुझे ये कार्ड का ऑफ़र लगा के 512 GB का और i5 प्रोसेसर ये मुझे मिला है कार्ड का ऑफ़र लगा के, बैंक क्रेडिट कार्ड का ऑफ़र लगा के। ये मेरे को पड़ा है 26,000 का पड़ा है, ठीक है, जो कि बेस्ट ऑप्शन है। कुछ इस तरीके का होता है। इस तरीके का ये है। ये ये सील लगी होती है, जो कि अभी मैंने ओपन करके देखा था जब डिलीवरी वाला मुझे दे के गया था। वो ओपन बॉक्स डिलीवरी होती है, आप भी चेक करके लें। तो दोस्तों इस तरीके से इसको हम ओपन करेंगे। ये हमने इसका कल पूजन भी कर लिया था दोस्तों। कोई भी चीज़ लाते हैं तो उसका पूजन करना चाहिए पहले, शुभ होता है। तो कुछ इस तरीके की बॉक्स पैकिंग के साथ निकलता है। ये जो है आपका चार्जर निकलता है इसमें। इसको अलग रख देते हैं, अभी हम दिखाएंगे आपको। चार्जर आता है इसमें। चार्जर की बताना चाहूँगा, चार्जर जो है इसमें पतली पिन का चार्जर दिया गया है, टाइप सी का नहीं है, जो कि कंपनी को टाइप सी का देना चाहिए था। टाइप सी वाला चार्जर अच्छा होता है, ठीक है। कुछ इस तरीके की पैकिंग के साथ आता है ये। इसमें कलर 4-5 आती है। हमें ये वाला कलर मिला है, अभी यही कलर अवेलेबल है ऑनली। और एक सेकेंड, ऐसा चार्जर निकलता है दोस्तों इसके साथ। ऐसा चार्जर आता है। चार्जर काफ़ी बड़ा है, लेकिन ये सॉकेट मुझे पसंद नहीं आया। इसके बदले टाइप सी होता तो काफ़ी अच्छा रहता। टाइप सी नहीं दिया गया है। बाकी इसका चार्जर क्वालिटी काफ़ी हैवी है, काफ़ी बेहतरीन बड़ा है। आप पढ़ सकते हैं क्या लिखा है, पता नहीं, ठीक है दोस्तों। ऐसे पिन के साथ आता है। इसको रख देते हैं। और दोस्तों आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। कमेंट में जो पूछना चाहते हैं आप क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं। अभी देखिए, ये फ्लिपकार्ट पर मिल रहा है दोस्तों। और भी कई सारे ऑप्शन हैं, लेकिन ये मुझे i5 प्रोसेसर मिला है, जो कि आप इसमें अपनी एडिटिंग वगैरह और जो स्टूडेंट के लिए पर्पस है ये ठीक है। बाकी इसमें आपको जो है लैपटॉप के अंदर वो क्या बोलते हैं, MS ऑफिस वगैरह नहीं दिया गया है, वो आपको परचेज करना पड़ेगा अलग से। चलिए दोस्तों, इसको हम बॉक्स में से निकाल देते हैं। सबसे पहले इसके पोर्ट्स दिखाएंगे। पोर्ट्स इसमें सारे दे रखे हैं, दिख रहे हैं दोस्तों आपको। मेमोरी कार्ड का स्लॉट है। इतने सारे पोर्ट्स दे रखे हैं, मेमोरी कार्ड का, USB का, और ये ईथरलैन, और ये हेडफोन का। ये बोला बराबर वाला क्या लॉक का, ये मुझे पता नहीं, मैंने जानता ये क्या होता है। तो दोस्तों देख रहे हैं आप, बैक साइड से ऐसा होता है ये। बैक साइड का इसका व्यू ऐसा है। ये शायद पता नहीं क्या है, इस तरीके का ये है। और पोर्ट्स मैंने अभी आपको शायद दिखाए थे ना, उधर की तो दिखा दिया, अब इधर की साइड के देख लो दोस्तों। इधर की साइड के ये वाले पोर्ट्स हैं इसमें, टाइप सी, और ये HDMI का, और दो ये वाले दे रखे हैं USB। ये चार्जिंग का है। कल दोस्तों क्या हुआ था, ये जो चार्जिंग वाला सॉकेट देख रहे हैं, ये जो पतला पिन का चार्जिंग वाला सॉकेट है, और एक सॉकेट इधर है ये वाला, ये दोनों सेम ही साइज़ की है, पिन भी पतली है। तो मुझे पता नहीं लगा, मैंने जो है हेडफोन वाले में चार्जिंग का सॉकेट लगा दिया, जो कि
मैं देख रहा चार्ज ही नहीं हो रहा, मैं सोच रहा चार्जर ख़राब है, फिर मैंने बाद में चेक करा, मेरे अरे यार मैंने तो गलत ही उसमें लगा रखा है। तो आप भी ये मिस्टेक ना करिए, दोनों देखने में एक जैसे हैं, बट ये वाला हेडफोन का है और ये वाला आपका जो है ये है चार्जिंग है, इसमें लगाना है। अगर कंपनी इसके बदले इसमें टाइप सी की चार्जिंग देते वो ज़्यादा बेटर रहता। चलिए अभी हम पीछे से अपने बैक का व्यू दे दिया आपको। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें दोस्तों, लाइक एंड सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलें। और बाकी इसके अंदर ये निकलती हैं किताबें निकलती हैं, जो कि मैंने अभी पढ़ी लिखी नहीं है, क्या है ये पता नहीं। बुक्स निकलती है इसके अंदर और कुछ नहीं है। ठीक है दोस्तों, बुक वगैरह ये सारी चीज़ें अभी रख देते हैं हम। ये फ्लिपकार्ट पर मिलना केवल, पहले मैंने इनफिक्स का ऑर्डर करा था जो कि 16,256 का आ रहा था, वो भी मेरे को 23,000 रुपये का मिल रहा था, बट वो मैंने कैंसिल करके ये ले लिया था क्योंकि उसमें i3 प्रोसेसर था और इसमें ये वाला प्रोसेसर है। तो आपने बॉक्स देख चुके होंगे और इसमें जो है देखिए इतने सारे फीचर्स बता रखे हैं, पढ़ लो आप। छः 1000 mAh की इसकी बैटरी है, 54,000 की MRP पड़ी हुई है। जून 2024 में ये मैन्युफैक्चर हुआ है और मेरे को अभी 2025 में जनवरी में मिला है। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं यूजेस एंड सेटअप की। तो जब ये लैपटॉप हमने मंगाया तो हमने ये सेटअप करा। तो इसको सेटअप करने हमें कम से कम 2-3 घंटे लग गए। इसका वेट बताना चाहूँगा, वेट जो है इसका होगा समथिंग 2 किलो, लेकिन कोई नहीं, आप कैरी कर सकते हो आराम से। कॉम्पैक्ट है, ज़्यादा बड़ा भी साइज का नहीं है, 15.5 इंच का है। ठीक है दोस्तों, चलो अभी इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन कर लेते हैं। ये दोस्तों ओपन हो गया। ठीक है, यहाँ पर ये 2 मेगापिक्सल का कैमरा दे रखा है। ये गया तुम्हारा कैमरा, इसमें शटर का भी दे रखा है, इससे आप जो है वो कर सकते हैं प्राइवेसी। कुछ इस तरीके के ये बैकलाइट कीबोर्ड के साथ आता है। ये काफ़ी बड़ा है इसका माउस पैड, देख रहे हैं। कलर ये ग्रे कलर मिला है हमको। चलो अभी इसको हम ऑन करते हैं, खुल जा सिम। अभी ये ऑन होने वाला है। और दोस्तों बताना चाहूँगा, कल मैंने ये यूजेस करके देखा तो एक चीज़ इसको बताना चाहूँगा, मुझे इसकी एक चीज़ ठीक नहीं लगी। ठीक है, वो पूछो क्या, ये इसका जो साउंड है ना, साउंड काफ़ी लो है। साउंड जैसे कि मोबाइल का तो भी ज़्यादा लाउड होता है, इसका कम है। कंपनी वालों को इसका साउंड जो है थोड़ा हैवी देना चाहिए था, लेकिन कोई नहीं, उसको इग्नोर कर दीजिए। आप ब्लूटूथ या हेडफोन लगा के या फिर ब्लूटूथ स्पीकर यूज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, मेन पर्पज़ तो आप अपने अलग से ले आया होगा काम करने का, उसके लिए यूज करें। तो चलिए अभी देखते हैं, इसमें हम पासवर्ड डाल देते हैं, अपना पासवर्ड डालना है दोस्तों। मैं इसमें अभी अपना कुछ इस तरीके के विंडो के साथ आता है। फुल HD IPS डिस्प्ले है इसके साथ, फुल HD IPS डिस्प्ले के साथ आता है दोस्तों ये। और कीबोर्ड भी काफ़ी शानदार प्यारा लग रहा है, मस्त ज़बरदस्त। और ये देख लीजिए आप, 8 GB रैम है इसकी और 512 GB ये है और i5 प्रोसेसर है। तो अभी मैंने कुछ इसमें कुछ ज़्यादा खास नहीं करा है क्योंकि मेरे को कल इतना टाइम नहीं मिला था। तो इसको दिखाना चाहता हूँ आपको क्या क्या है इसके अंदर। कुछ इस तरीके का इंटरफेस है इसका, विंडो 11 है। ओके दोस्तों, बाकी आप भी लेना चाहे तो ये वाला लैपटॉप ले सकते हैं फ्लिपकार्ट से। और बाकी इसकी मैं सेकंड वीडियो बाद में बनाऊंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया आपका। कुछ कमेंट में जानना चाहते हैं तो कमेंट करें। तो उसी बाकी ये क्या है, थॉमसन की ब्रांडिंग के साथ आता है। इतना पतला ये काफ़ी थिन है।
पिक्चर क्वालिटी अच्छी है। थैंक्स वॉचिंग माई वीडियो, हैव ए नाइस डे।